जब आप कहीं छींकते हो तो आपको किसी न किसी ने गॉड ब्लेस तो कहा ही होगा। ये चीज एक मिथक से फैली हुई है कि जब आप छींकते हो तो आपका हार्ट एक पल के लिए रुक जाता है, जो कि बिल्कुल गलत है। तो उसकी वजह से इंटरनल प्रेशर बढ़ जाता है हार्ट का, और ब्लड प्रेशर में थोड़ा सा चेंज होता है और थोड़ा सा अल्टर हो जाता है बीट, पर कभी स्किप नहीं करता। बस ये एक सेंसेशन होता है कि जैसे आपके हार्ट ने एक बीट स्किप कर दिया है, जो कि वाकई में ऐसा नहीं होता। हाँ, पर छींक को जबरदस्ती रोकोगे तो उससे बहुत दुष्परिणाम हो सकते हैं आपके बॉडी पे।